दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम रब्बूगढ़ के नाले पे मौजूद हैं। एक बार फिर हफ्ते का दिन है और हम लोग रब्बूगढ़ के नाले पे मौजूद हैं और इंशाल्लाह जो भी शिकार होगा आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और दोस्तों, आज हम यहाँ पर आए थे तो आज हम अपने खुलाड़ी वगैरह लेकर आए और कांटे वगैरह काटने के लिए अपनी जगह को साफ़ करने के लिए, ताकि हमें मछली निकालने में भी आसानी हो। और जो है पेड़ वगैरह काटने थे हमारे को, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने कौन से पेड़ काटे। तो इंशाल्लाह जैसी भी रिपोर्ट होगी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं दोस्तों। जैसी कोई अच्छी फिशिंग होती है, कोई अच्छा रहू लगता है तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो अभी चलते हैं, अपने को दिखाऊं कि ये पेड़ है और इस पेड़ को मैंने काटा है यहाँ से। तो ये पानी की तरफ मछली निकालने में परेशानी हो रही थी तो मैंने इस पेड़ को काटा है। तो आप देख सकते हो, इसकी एक मैंने ये शाख उड़ाई है और एक ये शाख काटी है। ये दो शाखें मैंने काटी हैं। अभी ऊपर चला गया पेड़, ऊपर साए के लिए। ये पेड़ बिल्कुल साए के लिए भी सही है और ये नीचे परेशानी भी नहीं हो रही है पानी में, आराम से। डोरे वगैरह आप देख सकते हो, मेरी डोरे लगी हुई हैं और पानी देख सकते हो आप। तो माशाल्लाह से ये पेड़ हम लोगों ने, ऊपर साया भी हो रहा है ये पेड़ और सफाई भी हो गई है नीचे से, आराम से हम यहाँ बैठ सकते हैं। तो दोस्तों, पेड़ कितना बड़ा था मैं आपको दिखाता हूँ। ये इधर रखा हुआ है पेड़, मैंने यहाँ डाल दिया पेड़। तो ये पेड़ है, आप देख सकते हो इसका तना, ये मैंने काटा है। कितना बड़ा पेड़ है ये। तो ये मैंने इस तरफ डाल दिया है। आप लोग जैसा कि जानते हैं कि यहाँ पर मैं इस पॉइंट के ऊपर मैं काफ़ी मेहनत करता हूँ और काफ़ी यानी कांटे वगैरह, पेड़ वगैरह, और काफ़ी यानी कि मैं अपने इस पॉइंट को साफ़ करता हूँ ताकि जो है और लोग भी यहाँ पर आते हैं तो उनको परेशानी ना हो और हमें जो परेशानी हो रही है वो हमारी परेशानी भी ख़त्म हो जाए और उसके साथ जो दूसरे लोग आते हैं उनको भी एक सहूलत मिल जाएगी कि उनको कांटे कटे हुए मिल जाते हैं और बिल्कुल हम अपने हिसाब से सफाई करते हैं तो उनके लिए भी आसानी होती है। वो आते हैं और आराम से शिकार खेलते हैं। तो दोस्तों, इस जगह पे मैं अकेला ही नहीं आता, काफ़ी सारे लोग आते हैं। अहमद भाई की डोरे लगी हुई हैं और आज मंसूर भाई नहीं आए, अहमद भाई और मैं हम दो आए एक साथ, एक ही बाइक पर आए। दो बाइकें भी लेकर नहीं आए, वरना हर दफ़ा हम अपनी अपनी बाइक पे आते हैं। तो अभी अहमद भाई लकड़ियाँ वगैरह काट रहे हैं, आप देख सकते हो खुलाड़ी। इसी खुलाड़ी से हमने पेड़ भी काटा है और ये लकड़ियाँ वगैरह काट रहे हैं और चाय बना रहे हैं। जैसी चाय तैयार होती है तो फिर हम नाश्ता करेंगे। अभी मैं आपको बताता चलूँ, हम लोग यहाँ पे 7 बजे पहुँच गए थे और अभी जो है तकरीबन 8 बज रहे हैं और हम लोगों ने माशाल्लाह से 8-10 डोरे कराई हुई हैं। तो अभी चाय तैयार हो रही है हमारी। जैसी हमारी चाय तैयार होती है हम नाश्ता कर रहे हैं। फिर तो ये इस तरफ वाले जो कांटे हैं ना, आप लोग देख सकते हो, ये जगह है। इस जगह से ये वाले जो कांटे हैं ना, ये हमारा आज काटने का टारगेट है और हम कोशिश करेंगे कि आज ये सारे कांटे जो है आप देख रहे हो यहाँ से वहाँ तक, इस पूरे हम पेड़ को पानी में जो ये गया हुआ है इसको हम साफ़ करें ताकि ये जगह यहाँ से वहाँ तक क्लियर हो जाए। और फिर हम यहाँ से सामने भी डोरे डालें, इधर सामने भी डोरे डालें तो ताकि मछली निकालने में भी यहाँ पे आसानी हो। तो आज हम ये पेड़ भी काटेंगे। तो ये पूरा हम साफ़ करेंगे आज पेड़। तो आप लोगों को ये अभी आप देखो, ये पेड़ किस तेज़ है और पानी में बहुत ज़्यादा हवा तेज़ है। आप देख सकते हो, ऐसा लग रहा है कि मैं समंदर पे आया हुआ हूँ। तो बिल्कुल लहरों से आप अंदाज़ा कर सकते हो कि पानी किस तरह तेज़ है, लहरें किस तरह तेज़ आ रही हैं, आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों, डोरे वगैरह आपने अभी कराई हुई हैं। तो अभी स्ट्राइक इसीलिए ही नहीं हो रही है कि पानी बहुत ज़्यादा तेज़ है और पानी में हलचल ज़्यादा है, तो पानी रुक नहीं रहा है। तो जैसे ही पानी हवा कम होती है तो पानी रुकेगा और थोड़ा सा शिकार होगा भी, इसीलिए चाल वगैरह नहीं हो रही है। 1 से 1.5 घंटा तो अभी हो गया है मगर अभी तक कोई स्ट्राइक हुई नहीं है। शायद यही वजह है, पानी बहुत ज़्यादा तेज़ हुआ हुआ है। इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं
इंशाल्लाह जैसा भी होगा आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। दोस्तों आज जो है 12:30 हो चुके हैं अभी, और डोरे वगैरह हमने सब लगाई हुई हैं, और अभी एक स्ट्राइक हुई थी बस, और उसमें दाना नहीं लगा, खाली डोर वापस आई है। तो बस एक डोर हमारी चली है, और 12:30 बजे टाइम हो रहा है। आज शिकार बहुत ज़्यादा ख़राब जा रहा है और मछली बिल्कुल भी नहीं लग रही है, और हवा बहुत ज़्यादा तेज़ है जिसकी वजह से जो है डोरे पतंग बनी हुई हैं, और डोर फेंक रहे हैं तो डोर फ्लूट बार बार जो है हवा से हिल रहा है, और बार बार जो है डोर लूज़ हो जाती है। तो हवा बहुत ज़्यादा तेज़ है, हो सकता है हवा की वजह से शिकार ना हो रहा हो। और आज सुबह से धूप भी नहीं निकली है, और अब जाके तकरीबन कोई थोड़ी सी धूप निकली है, वरना सुबह से कोई धूप नहीं निकल रही। मौसम जो है बिल्कुल ऐसा हो रहा है, बारिश सा मौसम हो रहा है, धूप बादल ही बादल है, धूप नहीं निकल रही, जिसकी वजह से शिकार पे बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है। तो अभी बस थोड़ी सी धूप निकली है, देखिए अभी 2-4 घंटे थोड़ी सी धूप ये पड़ेगी तो कुछ शिकार अच्छा होगा। तो बाकी कोशिशें कर रहे हैं, तो बाकी जैसा भी होगा आप लोगों को दिखाएंगे। तो अभी से ये 1 किलो के साइज़ का कलोंच लगा है, बड़े साइज़ का। पहली दफ़ा हमारे को इस नाले से इतने बड़े साइज़ का कलोंच लगा है। आप देख सकते हो कम से कम किलो का दाना है, आप अंदाज़ा लगा सकते हो। ये तकरीबन 2 बालिश से ऊपर है। जलके में डाल। दोस्तों ये देखो कलोंच डांस भी करता है हमारा। अब ये देखो डांस करेगा, ये देखो माशाल्लाह से भाई दोस्त कलोंच डांस भी करता है। ये हमारी पहली स्ट्राइक हुई है भाई, और ये मेरी डोर में हुई है। माशाल्लाह से निकालते वक्त नहीं बना सके क्योंकि हम आज 2 ही बंदे आए हुए, मंसूर भाई नहीं आए हुए। तो अभी स्ट्राइक हुई है हमारी पहली डोर। चलिए पकड़ डोर, चली डोर पकड़। मैं आ रहा हूँ, झलका लेके आ रहा हूँ, वीडियो कैमरा रख रहा हूँ, वीडियो नहीं बना रहा मैं, सही है। दोस्तों वीडियो नहीं बना सके माशाल्लाह से, साइज़ देखो आप 2 से 3 किलो का दाना ही है, और अगर हम वीडियो बनाने के चक्कर में रहते तो दाना मिस हो जाता है। तो दोस्तों हम दाना मिस नहीं कर सकते, तो वीडियो आप लोगों को बाहर निकाल के हम अब बना रहे हैं। जब दाना बाहर निकाल लिया तो बस थोड़ी सी बनाई थी, डोर खींचते हुए की। माशाल्लाह से हम 2 बंदे हैं, तो 2-3 बंदे होते तो वीडियो बना लेते। तो अभी हम 2 ही बंदे हैं, तो इसलिए मजबूरी है भाई। आप लोग देख सकते हो माशाल्लाह से बेहतरीन साइज़ का पहला रहू। दोस्तों माशाल्लाह से ये कलोंच लगा है, आप देख सकते हो बेहतरीन साइज़ का कलोंच है, और माशाल्लाह से अच्छे साइज़ का लगा है हमारे को। तो दोस्तों माशाल्लाह से 2 रहू लग चुके हैं, और माशाल्लाह से ये एक कलोंच लगा है, और अच्छा शिकार हो रहा है माशाल्लाह से। माशाल्लाह से दोस्तों ये दूसरा रहू लग चुका है अहमद भाई को, और माशाल्लाह से आज अहमद भाई का नसीब चल रहा है। 2 दाने निकाल चुके हैं रहू के, और दोनों 2 से 3 किलो के दाने हैं। आप देख सकते हो ये 1 बालिश, और ये 2 बालिश, और ये 3 बालिश का एक दाना है ये तकरीबन। और आपको तो पता है मेरा हाथ बड़ा है, तो दाना भी 3 बालिश का दाना है। और माशाल्लाह से आप सब मुँह देख सकते हो उसका, कितना ज़बरदस्त बड़ा मुँह है, और अंदाज़ा हो रहा है वज़न का, दाना किस साइज़ का है माशाल्लाह से। तो दोस्तों आज ज़बरदस्त शिकार हो रहा है। तो 1 बजे के बाद ये शिकार शुरू हुआ है हमें, और 1 बजे से पहले आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी होगी तो कुछ भी नहीं लगा था। तो यही बात मैं आपको बता रहा था कि अभी कुछ नहीं लगा है, तो बस नसीब की बात है ये। तो हमें 2 से 3 घंटे में अच्छा शिकार हो गया। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब लाजमी करिएगा, ताकि आपको हर हफ्ते ऐसे बड़े बड़े रहू देखने को मिलते रहें, और सबसे पहले आपको मिलें, वीडियो सबसे पहले आपके पास आए। माशाल्लाह से दोस्तों तीसरा दाना लग चुका है। हम लोग वीडियो नहीं बना पा रहे, अगर वीडियो के चक्कर में रहेंगे तो ये दाने बड़े बड़े नहीं निकल पाएंगे। तो दोस्तों आप लोग समझ सकते हो। तो दोस्तों माशाल्लाह से रहू लग रहे हैं, और अभी सीज़न चल रहा है हब डैम पे रहू का। तो आप लोग सब लोग आ जाओ भाई, हब डैम आ जाओ, हब डैम पे शिकार खेलो, और अभी समंदर के शिकार को छोड़ो। हब डैम पे बड़े बड़े रहू लग रहे हैं, 2 से 3 किलो वाले दाने मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, और आ जाओ भाई सब लोग आ जाओ, हब डैम आ जाओ, प्रोग्राम बनाओ फटाफट और जल्दी से हब डैम आ जाओ।
ऐसे बड़े बड़े रहू आपको निकाल के लेके जाओ। हफ्ते में भरपूर रहू आया हुआ है भाई, बेहतरीन शिकार हो रहा है। आप लोगों को मैं अपडेट दे रहा हूँ। माशाल्लाह से आप लोग मेरा चैनल देखो और अपडेट लेते रहो। आज तो माशाल्लाह से अहमद भाई ने एंड कर दिया भाई। माशाल्लाह से ज़बरदस्त साइज़ के रहू मार लिए, थैला फुल हो गया। आप देख सकते हो, साइज़ देख सकते हो, माशाल्लाह से ज़िंदा है अभी। आज तो वीआईपी काम हो गया, आज तो ज़बरदस्त हो गया। आज नसीब चल गया अहमद भाई का भाई, आज तो एंड कर दिया, आज तो वीआईपी कर दिया। आज अहमद भाई ने ज़बरदस्त कर दिया भाई। आप लोगों को कैसे लगे कमेंट करके लाजमी बताइएगा। और ज़बरदस्त शिकार लग गया आज अहमद भाई को, एंड कर दिया आज। बजे तक हमारे को कोई भी शिकार नहीं लगा था। 1 बजे के बाद जो भी स्ट्राइकें हुई हैं हमारे को, वो हमने आप लोगों को आपके साथ शेयर करी है। अब वीडियो में आपने देखा होगा माशाल्लाह से 2-3 किलो के 3 रहू लगे हैं और 1-1 किलो का कलौंच लगा है और एक जो है आधा किलो का लगा है। तो तकरीबन ये हमारा आज का शिकार है और माशाल्लाह से अच्छा शिकार हो गया दोस्तों, वरना उम्मीद तो नहीं थी, क्योंकि 1 बजे तक हमारी कोई डोर नहीं चली थी तो ऐसी बोरियत सी हो रही थी और हमें दिल नहीं कर रहा था शिकार खेलने का। मगर हमने हिम्मत रखी और मेहनत करते रहे तो अल्लाह पाक ने मेहनत का सिला दिया और हमें 2 घंटे के अंदर में ऐसा अच्छा शिकार हुआ है कि हमारी सोच भी नहीं थी कि इतना अच्छा शिकार होगा। तो दोस्तों 3 रहू लगे हैं, 1 कलौंच लगा है 1 किलो का और 2 किलो 3 किलो के रहू हैं, तकरीबन इसी साइज़ के रहू हैं, आप लोगों ने देखे हैं वीडियो में। तो दोस्तों हम 2 बंदे थे और एक बंदा डोर निकाल रहा था और मैं झलका लगाया हुआ था तो वीडियो नहीं बना सके, क्योंकि पानी बहुत गहरा है यहाँ पे और मोबाइल पानी में गिर जाता तो नुकसान हो जाता। तो इसीलिए हम लोगों ने निकालते हुए की वीडियो नहीं बनाई है। और वैसे हमने आपको मछलियाँ जो भी दिखाई हैं माशाल्लाह से ये हमारा आज का शिकार है। तकरीबन अभी 4 बज रहे हैं और 1 घंटा हम और बैठेंगे 5 बजे तक। माशाल्लाह से 3 रहू और 1 कलौंच हमें लग चुका है और आज माशाल्लाह से बहुत अच्छी रिपोर्ट रही है। और हवा सुबह से तेज़ थी, सुबह तकरीबन 1 बजे तक हमें कोई मछली नहीं लगी थी, एक मछली नहीं लगी थी 1 बजे तक। और माशाल्लाह से 2 से 4 बजे तक हमारा 2 घंटे शिकार है, 2 घंटे का शिकार है ये। 2 घंटे में हमें 3 रहू लगे माशाल्लाह से। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आपको हर हफ्ते हम इसी तरह अच्छी वीडियो दिखाते रहते हैं। माशाल्लाह से ये हमारा आज का शिकार है और आपको मैं दिखाऊं, ये तकरीबन 2 से 3 किलो का रहू है और आपको मैं इसका साइज़ दिखाता हूँ। ये 1 बालिश, ठीक है, पूरा मेरा हाथ 1 बालिश, ये 2 बालिश और ये 3 बालिश, 3 बालिश का एक दाना है। ये भी इसी तरह देख सकते हो आप। माशाल्लाह से ये 3 रहू लगे, 1 कलौंच लगा है, अच्छे साइज़ का कलौंच है और 1 ये छोटा कलौंच लगा है। तो ये हमारी आज की रिपोर्ट रही है अब डैम पे, बहुत अच्छा शिकार हुआ है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। जैसे भाई अहमद भाई को लगे 3 रहू लगे और तीनों अहमद भाई को लगे, तो ये अभी इनसे पूछते हैं कैसा लगा भाई आपको आज का शिकार। माशाल्लाह से सुबह से हवा बहुत तेज़ चल रही थी, शिकार हो नहीं रहा था, लेकिन हम हिम्मत आ रहे थे 1 बजे, लेकिन हमने फिर कोशिश करते रहे। उसके बाद 2 बजे जो हमें लगना शुरू हुए तो फिर माशाल्लाह से हमें जो है ना ये 2 बजे से और 4 बजे तक माशाल्लाह से हमें ये तीनों इसी साइज़ के रहू लगे। तो भाई वीडियो वहाँ बना नहीं सके थे तो अभी घर पे आके वीडियो बना रहे हैं। तो माशाल्लाह से 3 रहू अहमद भाई को लगे और 1 बजे तक हमें कोई शिकार नहीं लगा था। 1 बजे के बाद हमारी डोरें चली हैं और माशाल्लाह से 3 रहू और 2 कलौंच लगे हैं। ये हमारा आज का कंप्लीट शिकार है। इस पर वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं अगले हफ्ते। अल्लाह हाफिज़।